बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर अयूब और आज मैं आपसे बात करूंगा स्नोरिंग के मुतल्लिक यानी खराटों के मुतल्लिक। और आज मैं आपको बताने वाला हूं स्नोरिंग के लिए एक बेस्ट होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन, जिसको यूज़ करने से अगर आपको स्नोरिंग का प्रॉब्लम है तो वो इंशाल्लाह चंद दिनों में बिल्कुल ठीक हो जाएगा। दोस्तों, ये कॉम्बिनेशन आपने जस्ट 15 डेज यूज़ करना है और उसके बाद आप देखेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ कि आपका स्नोरिंग का प्रॉब्लम ठीक होने से आपकी लाइफ भी बहुत बेहतर हो जाएगी और साथ ही साथ आपके रूममेट्स जो हैं, आपके कमरे में सोने वाले लोग जो हैं, उनकी लाइफ भी बेहतर हो जाएगी। उसकी वजह ये है कि स्नोरिंग का प्रॉब्लम जिसको होता है वो तो परेशान होता ही होता है, उसको तो मुश्किल पेश आती ही आती है, लेकिन उसके कमरे में सोने वालों को उससे भी ज़्यादा मुश्किल पेश आती है। उन्हीं में शुमार मेरा भी होता है। बिलीव मी, अगर किसी को स्नोरिंग होती हो और वो मेरे कमरे में लेट जाए तो रात का बेशतर हिस्सा मुझे जागकर गुजारना पड़ता है। तो आज मैं आपको स्नोरिंग को ठीक करने के लिए एक बेस्ट होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन बताता हूँ, जिसको अगर आप यूज़ करेंगे इंशाल्लाह आप चंद दिनों में ही बेहतर हो जाएंगे। आपका स्नोरिंग का प्रॉब्लम इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। चलिए दोस्तों, अब हम टाइम वेस्ट किए बगैर जानते हैं उस होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन को। और आज मैंने आपको स्नोरिंग के काजेज और सिम्टम्स नहीं बताने हैं। अगर आप इनको जानना चाहते हैं तो स्नोरिंग के लिए ऑलरेडी मेरा एक वीडियो YouTube पे मौजूद है, आप वो देख सकते हैं। उसमें मैंने अकॉर्डिंग टू सिम्टम्स मेडिसिन बताई हैं। तो चलिए अब हम जानते हैं वो बेस्ट होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन, जिसको यूज़ करने से आपका स्नोरिंग का प्रॉब्लम इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। दोस्तों, इसमें आपने 3 मेडिसिन यूज़ करनी है। तो पहली मेडिसिन है ओपियम 30, दूसरी मेडिसिन है लेमना माइनर 30, तीसरी और लास्ट मेडिसिन है डल्कामारा 30। इन तीनों मेडिसिन को बराबर मिकदार में लेके मिला लीजिए। मिलाने के बाद इनको हिला लीजिए। हिलाने के बाद इनके 10 कतरे सुबह, 10 दोपहर, 10 शाम और 10 रात को सोते वक्त इस्तेमाल कीजिए। चंद ही रोज़ के इस्तेमाल से इंशाल्लाह आपका स्नोरिंग का प्रॉब्लम, आपको खराटे आने का प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।